हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ रामिश मिर्जा फ्रॉम जीएम बिल्डर्स एंड डेवलपर्स। आज हम आपको विजिट करवाएंगे हमारा प्रोजेक्ट जो कि नाम से तो है आइकॉन पर काम से है आइकॉनिक। जी हाँ, जीएम आइकॉन। बहरिया टाउन कराची के मेन गेट से हार्डली 5 मिनट्स की ड्राइव पे ग्राउंड+20 का ये प्रोजेक्ट इज लोकेटेड ऑन प्लॉट नंबर 16 लेक व्यू कमर्शियल फेसिंग बहरिया अपार्टमेंट्स एंड जस्ट एडजेसेंट टू डैन ज़ू। It consists of 1, 2 and 3 bed luxurious apartments along with car parking facility from first till 4th floor and spacious showrooms on ground floor and basement. इसकी कंस्ट्रक्शन अपडेट्स की अगर बात करें तो ग्राउंड+18 का स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है, 19 फ्लोर का स्लैब वर्क इन प्रोसेस है, साथ साथ बाकी फ्लोर्स का मिजनरी वर्क और डोर फ्रेम वर्क भी ऑनगोइंग है। फॉर मोर अपडेट्स रिगार्डिंग जीएम आइकॉन, स्टे ट्यून्ड टू जीएम बिल्डर्स एंड डेवलपर्स।